आत्मा की आवाज। किसी गांव में एक गरीब ब्राह्मण रहता था। ब्राह्मण गरीब होते हुए भी सच्चा और ईमानदार था, परमात्मा में आस्था रखने वाला था। वह रोज सवेरे उठकर गंगा में नहाने जाया करता था, नहा धो कर पूजा पाठ किया करता था। रोज की तरह वह एक दिन गंगा में नहाने गया। नहाकर जब वापस आ रहा था तो उसने देखा रास्ते में एक लिफाफा पड़ा हुआ है। उसने लिफाफा उठा लिया। लिफाफे को खोलकर देखा तो वह ब्राह्मण हक्का बक्का रह गया। लिफाफे में काफी सारे नोट थे। रास्ते में नोटों को गिनना ठीक न समझकर उसने लिफाफा बंद कर दिया और घर की तरफ चल दिया। घर जाकर उसने पूजा पाठ करके लिफाफे को खोला। नोट गिनने पर पता चला कि लिफाफे में पूरे 20,000 रुपए थे। पहले तो ब्राह्मण ने सोचा कि भगवान ने उसकी सुन ली है, उसे मालामाल कर दिया है। ब्राह्मण की खुशी ज्यादा देर रुक नहीं सकी। अगले ही पल उसके दिमाग में आया कि हो सकता है ये पैसे मेरे जैसे किसी गरीब के गिरे हों। शायद किसी ने अपनी बेटी की शादी के लिए जोड़ कर रखे हो। उसकी आत्मा ने आवाज दी कि वह इन पैसों को ग्राम प्रधान को दे आए। वह उठा और ग्राम प्रधान के घर की तरफ को चल दिया। अभी वह ग्राम प्रधान के आंगन में ही गया था, उसे लगा कोई गरीब आदमी पहले से ही ग्राम प्रधान के घर आया हुआ है। वह भी उनके पास पहुंच गया। गरीब आदमी रो रो कर प्रधान को बता रहा था कि कैसे कैसे यत्नों से उसने पैसे जोड़े थे पर कहीं रास्ते में गिर गए थे। सारी कहानी सुनने पर गरीब ब्राह्मण ने जेब से पैसे निकले और उस गरीब आदमी को देते हुए कहा कि मुझे ये पैसे रास्ते में मिले हैं। आपकी कहानी सुनने के बाद अब यकीन हो गया है कि ये पैसे आपके ही है। पैसे देखते ही गरीब के चेहरे पर रौनक आ गई। गरीब ब्राह्मण ने कहा, पैसे गिन लीजिए। गरीब आदमी ने ब्राह्मण का धन्यवाद करते हुए कहा कि पैसे तो पूरे ही हैं, इसमें से मैं आपको कुछ इनाम देना चाहता हूँ। गरीब ब्राह्मण ने कुछ भी लेने से इनकार कर दिया। ब्राह्मण अपने घर को वापस आ गया। उसको इस बात की खुशी थी कि उसकी आत्मा की आवाज की जीत हुई है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें एजुकेशन स्टोरी।